मशीन को हम चलाते हैं तो ये मशीन आवाज़ कर रही है बहुत काफ़ी स्लो चला रहे हैं तो उतना आवाज़ नहीं कर रहा है, लेकिन मशीन को हम स्पीड में चलाते हैं तो ये मशीन आवाज़ कर रही है। तो कैसे बनाएंगे? बहुत आसान तरीका है इसको सही करने का। जब मशीन में इस टाइप का आवाज़ आए, यहाँ देखिए, तो आपको समझ लेना है कि इसमें मशीन के ऑयल की वजह से ये मशीन आवाज़ कर रही है। यहाँ पे ये जो फेस प्लेट है इसको हम खोलते हैं और देखते हैं। कभी कभी क्या होता है कि यहाँ पे ये जो नीडल है, नीडल ये टच करता है, सेटल में ये लड़ के चलता है, इसकी वजह से भी आपकी मशीन टक टक से आवाज़ करती है। तो यहाँ देखिए मशीन हम चलाते हैं पहले। आप देख सकते हैं ये किस तरह से ये आवाज़ कर रही है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, ये जो आपका नीडल है इस नीडल को हम खोल देते हैं। पहला स्टेप हम यहीं से शुरू कर देते हैं भाई। इस नीडल को खोलिए, हटाइए। अब देखिए ये जो टक टक से जो पहले आवाज़ आ रही थी ये सही हो गई, लेकिन अब ये जो आवाज़ आ रही है ये मशीन के ऑयल की वजह से आवाज़ आ रही है। हमको मालूम है, बहुत लोगों को ये पता है, लेकिन बहुत ऐसे लोग हैं जिन्हें मालूम नहीं है। तो देखिए ये वीडियो उनके लिए है। आपको क्या करना है, मशीन को ऐसे करना है। ये मशीन बिल्कुल ये सूखा पड़ गया। आपके घर में कोई मशीन हो, मशीन को निकालते हैं, चलाते हैं, मशीन आवाज़ करती है, बस उसमें बस ऑयल छोड़ना है, सफाई करना है, मशीन आपकी बिल्कुल फ्री हो जाएगी, हल्की चलेगी और आवाज़ नहीं करेगी। तो यहाँ पे इसको हम अच्छे से सफाई करते हैं। पहले टीथ ब्रश मारेंगे, यहाँ पे अच्छे से सफाई कर लेंगे बस। कपड़े से साफ कर लेना है आपको। ये हमने कर लिया। इसके बाद आपको मशीन का ऑयल छोड़ना है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे छोड़िए, यहाँ पे गरारी में, यहाँ पे और ये जो सेटल है, सेटल में भाई छोड़िए। सेटल में छोड़ना बहुत आवश्यक है। यहाँ पे ये सेटल में गोलिए, इसमें यहाँ पे और ये जो चिमटा है यहाँ पे, इसमें बस हमने ऑयल छोड़ दिया। इसके बाद मशीन को ये जो व्हील है इसमें मशीन को हम 2-3 राउंड चला देंगे भाई। यहाँ देखिए, यहाँ पे देख सकते हैं ये आवाज़ क्लियर होना शुरू हो गया। ये जो आपका नीडल बार है यहाँ पे, इसमें भी हम छोड़ देते हैं। मशीन को करते हैं हम सीधा। बहुत सारे लोग मशीन का ऑयल छोड़ देते हैं, लेकिन ये फेस प्लेट के अंदर नहीं छोड़ते हैं मशीन का ऑयल। तो देखिए भाई, ये जो फेस प्लेट है इसके लिए आपको ये छोटा वाला स्क्रू ड्राइवर चाहिए और यहाँ पे बस इसको खोल देना है। इसको निकालिए ऊपर से। यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों, इसमें कितना ज़्यादा ये कचरा है, डस्ट है, इसको आपको साफ़ करना है। तो यहाँ पे इसको हम साफ़ कर लेते हैं। यहाँ पे आप देखिए बिल्कुल अच्छे से साफ़ कर, और हम इसको साफ़ कर लेते हैं। हमने इसको साफ़ कर लिया। अब हम इसको कपड़े से ऐसे पोंछ लेते हैं। हमने कपड़े से भी साफ़ कर लिया। यहाँ देखिए ये आपका बिल्कुल ये क्लीन हो गया। बस अब आपको मशीन का ऑयल छोड़ना है। कहाँ पे? ये जो नीडल बार है इसमें, यहाँ पे ये जो लिंक है, लिंक में, इसके अंदर, इस कुंडी में, और यहाँ पे ऊपर, और फिर इसके अंदर यहाँ पे ये जो कुंडी का जो पिन है बड़ा वाला, इसमें बस इस ब्रैकेट में छोड़ दीजिए। मशीन को 2-3 राउंड चलाइए। यहाँ पे इसमें छोड़ दीजिए,
ये सॉफ्ट में, मेन सॉफ्ट में जाएगा। मशीन को 2-3 राउंड चला दीजिए। फिर आपको मशीन को ऐसे करना है और यहाँ पे मशीन का छोड़ना है इसके अंदर। ये जो ढक्कन है इसको खोल दीजिए। यहाँ पे ये जो गियर है, गियर में छोड़िए और ये जो संतरी है, संतरी में, चिमटे में बिल्कुल अच्छे से यहाँ पे मशीन को ऐसे कर देते हैं। और यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। ये जो चिमटा है, चिमटे में आपको ज़रूर से ऑयल छोड़ना है। और यहाँ पे इसके अंदर भाई देखिए, अगर आप मशीन का ऑयल अच्छे से नहीं छोड़ते हैं तो आपकी मशीन का पार्ट्स जल्दी से ख़राब हो जाता है और आवाज़ बिल्कुल भी रहता है। मशीन को आप चाहें हर जगह मशीन का ऑयल छोड़ें, लेकिन यहाँ पे चिमटे में और इस संतरी में ज़रूर से ऑयल आपको छोड़ना है, क्योंकि यहाँ से ये जो चिमटा बहुत जल्दी कट जाता है ऑयल ना पड़ने की वजह से, और आवाज़ भी आपका क्लियर आता है। यहाँ देखिए, मशीन को 2-3 राउंड आपको चलाना है। ठीक, यहाँ पे डालिए इस व्हील में, 2-3 राउंड मशीन को चला दीजिए। अब इसका आवाज़ हम आपको दिखाते हैं। मशीन को हम करते हैं सीधा। यहाँ देखिए, इसको मशीन करते हैं सीधा। अब हम इस मशीन को चलाते हैं तो यहाँ देखिए इसका आवाज़ कितना क्लियर ये हो गया। मशीन बिल्कुल ये फ्री हो गई है। और यहाँ देखिए ये इसका आवाज़, पहले ये मशीन कितना ज़्यादा आवाज़ कर रही थी, लेकिन अब ये बिल्कुल ये क्लियर हो गया। अब ये मशीन आवाज़ नहीं कर रही है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, हमने यहाँ भी ऑयल छोड़ दिया, पीछे भी, यहाँ पे नीचे भी। जैसे जैसे मशीन का ऑयल हमने छोड़ा, ऐसे सेम आपको भी हर जगह मशीन का ऑयल छोड़ना है। बहुत लोग क्या करते हैं, ऊपर ऊपर से छोड़ देते हैं, बस हो गया। तो कहाँ से सही होगी भाई, आपकी मशीन आवाज़ करेगी। और इसका आवाज़ सुन लीजिए, पहले बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही थी, अब सही हो गई। केवल मशीन के ऑयल के वजह से आवाज़ कर रही थी, क्योंकि जो प्रॉब्लम रहेगा वही तो बताएंगे हम, जो नहीं रहेगा वो कैसे बता सकते हैं। तो ये दोस्तों, आप लोग नाराज़ ना होइएगा, यहाँ पे यूट्यूब पे आ जाइए और यहाँ पे चैनल है मेरा, ये इंग्लिश बाई एलम सर, ENGLISH, इंग्लिश विथ एलम सर, एलम सर। दोस्तों, इसको आपको सर्च करना है और यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से केवल आपको सब्सक्राइब कर देना है दोस्तों। सब्सक्राइब करके यहाँ पे बस, और यहाँ पे वीडियो वॉच करिए, इंग्लिश सीखिए, अपने बच्चों को सिखाइए, भाइयों को भेजिए। इंग्लिश बहुत इम्पोर्टेंट है दोस्तों इस समय। तो सब्सक्राइब करिए, सपोर्ट करिए इस चैनल को, ये भी अपना ही चैनल है। तो हम आशा करते हैं दोस्तों आप लोग ज़रूर सपोर्ट करेंगे इस चैनल को। तो चैनल अपना ही है दोस्तों।